हाय गाइस, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से मेरे चैनल में। आज हम दोबारा से खेल रहे हैं इंडियन बाइक 3। हाँ यार, इंडियन बाइक ड्राइविंग 3। चलो भाई, तो वही क्या लग्जरी गाड़ी है। एक काम करते हैं, इसको ले लेते हैं। अपन फर्स्ट इसको कलर दे देते हैं मस्त सा। अरे भाई कलर देंगे इसको कि क्या कलर। ओ भाई ये वाला चाहिए, तो बैठ जाओ। क्या झाज लग रही है भाई कार। भाई मेरा सपना पूरा हुआ, मैंने कार खरीदी थी। मेरा सपना पूरा हुआ। तो कुछ भी तोड़ सकती है, तो कुछ भी तोड़ सकते हैं। ओह ये मैं तो बंद करने का भूल गया। इसको इधर नहीं लगाने का, रोज ठोकती है हमारी गाड़ी। हाँ आपने मेरे वीडियो में तो देखा ही था कैसी नहीं बिगाड़ी। ओबे भैया ये काफी कुछ है भैया। ठीक है भाई, आज हम चलने जा रहे हैं ट्रेन। गाइस मैंने लास्ट वीडियो में ना ट्रेन चलाया था, आज मतलब कि ट्रेन के साथ रेस किया था। आज हम खुद एक ट्रेन चला रहे हैं। देखो गाइस, तो ठीक है, हम ट्रेन के अंदर बैठ चुके हैं। ट्रेन को ठीक है, चल रही है अच्छे से चल रही है। यस आपको शादी करो या मरो, चैनल तो बताइए होंगे ना। हाँ प्रोग्राम, हाँ आपको तो चैनल बताइए होंगे। प्लीज़ अब उनके चैनल को तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि वो अब दोनों मेरे फ्रेंड है। ठीक है भाई, हम बहुत आगे आ चुके हैं। देखो भाई इसमें थोड़ा ठीक है भाई, हम घर पे आ चुके हैं। तो मैंने अभी तक ये टी शर्ट नहीं पहना था भाई, तो टी शर्ट पहनूंगा। ये वाला नहीं यार, ब्लैक वाला है। ये झकास भाई, मस्त सा यही है आपका। तो चलो अभी हम बाइक लेके चलते हैं। हम ग्राउंड पे जाएंगे। ग्राउंड भी है मस्त सा। तो चलो ग्राउंड पे चलते हैं। और ग्राउंड इस सब यहाँ इस था गाइस, हम ग्राउंड पे पहुंच गए। गाइस आज का देखते हैं, तो फिर लेटर बाय।